Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 a.m. to 1 p.m. to the given WhatsApp number, and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission. Hello students, in the previous video, we have understood the lesson. Now, in this video, we will see the exercises of this lesson. Exercise A, take the correct answer. Number 1, natural resources are provided by the. हमें natural resources कहाँ से मिलते हैं? Options are people, leaders, nature. The correct answer is C, nature. हमें natural resources nature ने दिए हैं. Number 2, the earth is covered with. Earth किससे covered है? 71% water, 71% atmosphere, 71% forest. The correct answer is A, 71% water. Earth 71% water से cover है. Number 3, the uppermost layer of the earth's crust is called. Earth के crust की जो सबसे ऊपर वाली layer होती है उसे क्या कहते हैं? Soil, forest, water. The answer is A, soil. उसे हम soil कहते हैं. Number 4, it is a metallic mineral. इनमें से कौन सा mineral metallic mineral है? Options are coal, iron, petrol. Answer is B, iron. Number 5, it is a non-metallic mineral. अभी इनमें से कौन सा mineral जो है वो non-metallic है? Coal, marble, both. Option is C, both. Coal और marble दोनों non-metallic minerals हैं. Exercise B, fill in the blanks. Number 1, the natural resources are provided to us by. हमें natural resources किसने दिए हैं? Nature. N-A-T-U-R-E. Number 2, we cannot use water of seas and oceans as it is dash. हम seas और oceans का पानी क्यों नहीं use करते हैं? क्योंकि वो क्या होते हैं? Salty होता है. S-A-L-T-Y. Number 3, the earth's dash area is covered with water. Earth की कितनी area पानी से covered है? 71%. Number 4, soil is a mixture of dash and dash. जो soil है वो किसका mixture है? Minerals का और gases का. M-I-N-E. R-A-L-S minerals in the first blank and G-A-S-E-S gases in the second blank. Number 5, the loss of soil due to strong winds, running water or animal grazing is called dash. Yani ki strong winds ki wajah se, running water ki wajah se aur animal grazing ki wajah se jo hum mein mitti ka nuksan hota hai. जो हमें मिट्टी का नुकसान होता है उसे क्या कहते हैं? सॉइल इरोजन. एस ओ आई एल ई आर ओ एस आई ओ एन. एक्सरसाइज सी, टिक द ट्रू एंड क्रॉस द फॉल्स स्टेटमेंट. नंबर 1, इरोजन लीड्स टू लॉस ऑफ सॉइल्स टॉप लेयर. यानी कि जो इरोजन होता है उसकी वजह से सॉइल की ऊपर की लेयर हमें ऊपर की लेयर का हमें नुकसान होता है. Yes, so we will put a tick over here. Number 2, timber is used for cooking. हमें जो forest से timber मिलता है वो हम cooking के लिए यानी खाना बनाने के में use करते हैं. Yes, so we will put a tick. Number 3, it takes long period of time for the formation of soil. यानी कि soil को पूरा भरने के लिए बहुत ही लंबा time लगता है. Yes, so we will put a tick. Number 4, forest help in the formation of heat. जंगल जो होता है वो heat को form करने में help करता है? No, forest जो होता है वो तो climate को और atmosphere को cool और clean रखता है. So we will put a cross. Number 5, minerals are man-made. यानी कि जो minerals हैं उन्हें हम human beings ने बनाया है? No, वो तो nature की gift हैं. इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे? क्रॉस. एक्सरसाइज डी, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. नंबर 1, व्हाट आर नेचुरल रिसोर्सेज.
नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं? आंसर, नेचुरल रिसोर्सेज आर द रिसोर्सेज प्रोवाइडेड टू अस बाय नेचर। नेचुरल रिसोर्सेज का मतलब होता है ऐसे रिसोर्सेज, यानी ऐसे साधन जो हमें नेचर ने दिए हों। एग्जाम्पल, वाटर, सॉइल, फॉरेस्ट, मिनरल्स एक्सेट्रा। इसके एग्जाम्पल है जैसे पानी, मिट्टी, पेड़, जंगल और मिनरल्स। नंबर टू, हाउ डू वी वेस्ट वाटर। अभी हमें बताना है कि हम पानी को वेस्ट कैसे करते हैं। आंसर, देयर आर वेरियस वेज इन विच वी वेस्ट वाटर। ऐसे बहुत सारे तरीके होते हैं जिसमें हम पानी को वेस्ट करते हैं। दे आर बाय लिविंग टैप्स रनिंग वाइल ब्रशिंग, वॉशिंग एंड बाथिंग। यानी कि जब हम ब्रश करते हैं या कपड़े या कुछ भी धोते हैं और जब हम नहाते हैं तब हम टैप को चालू ही रखते हैं जिससे पानी बहता रहता है। बाय वॉशिंग कार्स और वाटरिंग प्लांट्स यूजिंग अ होस पाइप। और कार को धोते हैं और प्लांट्स को पानी देते हैं किससे? होस पाइप से। उससे भी बहुत पानी वेस्ट होता है। बाय यूजिंग शावर्स फॉर बाथिंग। और नहाने के लिए हम शावर्स यूज करते हैं। बाय क्लीनिंग आउटडोर एरियाज यूजिंग होस पाइप। यानी हमारे घर के आसपास की जो बाहर की एरिया है उसे भी हम होस पाइप की मदद से धोते हैं जिससे बहुत पानी वेस्ट होता है। बाय यूजिंग लीकी फॉसेट्स एंड टॉयलेट्स। और अगर हम हमारे टॉयलेट में लीकेज है और हम उसे यूज़ कर रहे हैं, किसी भी तरह के लीकेज को हम तभी भी यूज़ कर रहे हैं तो उससे भी, यानी हमारे टॉयलेट्स में किसी भी तरह का लीकेज हो और हम फिर भी उसे यूज़ कर रहे हैं तो उससे भी पानी वेस्ट होता है। नंबर थ्री, हाउ कैन वी कंजर्व सॉइल। अभी हमें बताना है कि हम सॉइल को कैसे बचा सकते हैं। आंसर, सॉइल कैन बी कंजर्व्ड इन द फॉलोइंग वेज। प्लांट मोर ट्रीज, यानी हमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज उगाने चाहिए। कंट्रोल एनिमल ग्रेजिंग। एनिमल ग्रेजिंग यानी जो जानवर खुलेआम सब खाते हैं उन्हें हमें कंट्रोल करना चाहिए। प्रैक्टिस स्टेप और टेरेस फार्मिंग। हमें स्टेप या टेरेस फार्मिंग प्रैक्टिस करनी चाहिए, यानी शुरू करनी चाहिए। बिल्ड वॉल्स और बाउंड्रीज राउंड द फील्ड्स। और जो फील्ड्स होती हैं यानी जहाँ पे क्रॉप्स उगाई जाती हैं उसके आसपास हमें क्या लगा देनी चाहिए? वॉल्स लगा देनी चाहिए या तो बाउंड्रीज लगा देनी चाहिए। प्रैक्टिस नो टिल फार्मिंग। हमें नो टिल फार्मिंग भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। अवॉइड डिफॉरेस्टेशन। और डिफॉरेस्टेशन यानी पेड़ों का काटना, उसे हमें अवॉइड करना चाहिए, यानी रोकना चाहिए या मना करना चाहिए। क्वेश्चन फोर, राइट शॉर्ट नोट्स ऑन। ए इज फॉरेस्ट, इज ओमिटेड, बी सॉइल। सॉइल, इट इज द अपर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ क्रस्ट। सॉइल क्या होती है? अर्थ के क्रस्ट की अपर मोस्ट यानी सबसे ऊपर वाली लेयर होती है। सॉइल इज अ मिक्सचर ऑफ मिनरल्स, गैसेस, लिक्विड्स एक्सेट्रा। और जो सॉइल है यानी जो मिट्टी है वो किसका मिक्सचर है? मिनरल्स का, गैसेस का, लिक्विड्स का और भी कई सारी चीज़ों का। सॉइल सपोर्ट्स लाइफ एज इट नरिशेज द प्लांट्स एंड इट इज होम टू वेरियस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड स्मॉल ऑर्गेनिजम्स। सॉइल लाइफ को सपोर्ट करती है, क्यों? क्योंकि वो प्लांट को नरिश करती है और प्लांट हमारी लाइफ के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और ये बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और स्मॉल ऑर्गेनिजम्स का घर भी है। सी, सॉइल इरोजन। द लॉस ऑफ टॉप सॉइल ड्यू टू स्ट्रॉन्ग विंड, रनिंग वाटर और एनिमल ग्रेजिंग इज कॉल्ड सॉइल इरोजन। यानी कि बहुत तेज हवाओं की वजह से, बहते पानी की वजह से या तो फिर जानवरों के खाने की वजह से जब हमें सॉइल की ऊपर वाली लेयर का नुकसान हो जाता है तो हम उसे क्या कहते हैं? सॉइल इरोजन। इट कॉजेज द सॉइल टू बिकम इनफर्टाइल एंड अफेक्ट्स एग्रीकल्चर एडवर्सली।
और अगर सॉइल इरोजन होता है तो उसकी वजह से जो सॉइल होती है वो इनफर्टाइल हो जाती है, क्योंकि उसकी ऊपर वाली लेयर जो होती है वो चली जाती है जिसमें बहुत ही सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, और उसकी वजह से एग्रीकल्चर यानी खेती बाड़ी पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है। डी एक्सप्लोटेशन ऑफ फॉरेस्ट इज ओमिटेड। नाउ नंबर 5, डिफ्रेंशिएट बिटवीन मेटालिक एंड नॉन मेटालिक मिनरल्स। मेटालिक और नॉन मेटालिक मिनरल्स पे हमें डिफरेंस बिटवीन लिखना है। मेटालिक मिनरल्स दे आर मेल्टेड टू ऑब्टेन न्यू प्रोडक्ट, यानी मेटालिक मिनरल्स को हम मेल्ट करते हैं जिससे हमें न्यू प्रोडक्ट मिलते हैं। नॉन मेटालिक मिनरल्स दे डू नॉट यील्ड न्यू प्रोडक्ट्स ऑन मेल्टिंग, यानी नॉन मेटालिक मिनरल्स को अगर हम मेल्ट करेंगे तो हमें न्यू प्रोडक्ट नहीं मिलेगा। मेटालिक मिनरल्स एसोशिएटेड विथ इग्नियस रॉक्स, ये किससे एसोशिएट होते हैं? इग्नियस रॉक्स से। नॉन मेटालिक मिनरल्स एसोशिएटेड विथ सेडिमेंट्री रॉक्स, और नॉन मेटालिक मिनरल्स सेडिमेंट्री रॉक्स से एसोशिएट होते हैं। मेटालिक मिनरल्स हार्ड एंड नॉट ब्रोकन डाउन इनटू पीसेस व्हेन हिट। जो मेटालिक मिनरल्स होते हैं वो बहुत हार्ड होते हैं, और जब हम उन्हें मारते हैं तो वो टुकड़ों में नहीं टूटते हैं। नॉन मेटालिक मिनरल दे आर ब्रिटल एंड कैन बी ब्रोकन डाउन इनटू पीसेस व्हेन हिट। वो ब्रिटल होते हैं यानी कि इतने हार्ड नहीं होते हैं, और जब हम उन्हें मारते हैं तो वो छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं। मेटालिक मिनरल दे हैव अ शाइन। मेटालिक मिनरल्स में क्या होती है? एक शाइन होती है, चमक होती है। नॉन मेटालिक मिनरल दे डू नॉट हैव शाइन, और नॉन मेटालिक मिनरल्स में शाइन नहीं होती है। मेटालिक मिनरल्स दे आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी, ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर है, यानी उन्हें अच्छे से पास करते हैं। एग्जाम्पल है आयरन, कॉपर, सिल्वर एक्सेट्रा। नॉन मेटालिक मिनरल दे आर फाउंड इन द फॉर्म ऑफ पाउडर, केमिकल और स्टोन, और नॉन मेटालिक मिनरल हमें किसके फॉर्म में मिलते हैं, यानी किसके रूप में मिलते हैं? या तो वो पाउडर होते हैं, या तो केमिकल होते हैं, या तो स्टोन होते हैं। एग्जाम्पल मीका, प्यूमाइस, कोल, सॉल्ट एक्सेट्रा। नंबर 6, व्हाट डू यू मीन बाय मिनरल फ्यूल्स। अभी हमें बताना है कि मिनरल फ्यूल्स क्या होता है। आंसर, मिनरल फ्यूल्स आर द फ्यूल्स डिराइव्ड फ्रॉम मिनरल्स। मिनरल फ्यूल्स एक ऐसे फ्यूल्स होते हैं जो हमें मिनरल्स में से मिलते हैं। दे प्रोड्यूस एनर्जी एंड आर वेरी यूजफुल, और ये मिनरल फ्यूल्स क्या करते हैं? एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं जो कि हमारे लिए बहुत ही यूजफुल होते हैं। दे आर क्रिएटेड ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, और मिनरल फ्यूल्स को बनने में बहुत ही लंबा समय लगता है। दे आर ऑल्सो नोन एज फॉसिल फ्यूल्स एज दे आर मेड अप ऑफ रिमेन्स ऑफ डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स। इन्हें फॉसिल फ्यूल्स भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो डेड प्लांट्स होते हैं और एनिमल्स होते हैं, वो जब मिट्टी में मिल जाते हैं तो उनके जो रिमेन्स होते हैं उनसे भी बना हुआ होता है। एग्जाम्पल कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, ये सब क्या हैं? हमारे मिनरल फ्यूल्स हैं, और इनको बनने में बहुत ही टाइम लगता है। नाउ स्टूडेंट्स, We will write short note on water. Point number 1. Water is a basic need of life. Water यानी पानी हम सबकी life के लिए एक बहुत ही basic यानी ज़रूरत है. Point 2. About 71% of the earth is covered with water. हमारी जो earth है उसका 71% part जो है वो किससे cover है? पानी से. Point 3. We get fresh water from rain. और हमको fresh water कहाँ से मिलता है? बारिश से, क्योंकि rain एक main source है water का. Point 4. We need water for many things like drinking, bathing, cooking, cleaning, etc. हमें पानी की ज़रूरत बहुत सी चीज़ों के लिए होती है, जैसे पीने के लिए, नहाने के लिए, खाना बनाने के लिए, साफ़ सफाई करने के लिए, और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए। पॉइंट 5, प्लांट्स एंड एनिमल्स ऑल्सो नीड वाटर
टू लिव एंड ग्रो। जो पेड़ पौधे और जानवर होते हैं उनको भी पानी की उतनी ही ज़रूरत होती है जितनी हमको होती है, ताकि वो भी जिंदा रह सके और बढ़ सके। पॉइंट सिक्स, एवरी ईयर वर्ल्ड वाटर डे इज सेलिब्रेटेड ऑन 22 मार्च। हर साल वर्ल्ड वाटर डे 22 मार्च को मनाया जाता है। पॉइंट सेवन, वाटर इज इम्पॉर्टेंट सो वी शुड नॉट वेस्ट वाटर। वाटर जो है वो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए हमें उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए और सेव करना चाहिए। नाउ स्टूडेंट्स, यू हैव टू लर्न एंड राइट ऑल दीज एक्सरसाइजेस इन योर बुक एंड नोटबुक।